आखिर इस चिड़िया की ऐसी क्या मजबूरी होती है कि खुद को इस पेड़ के गुफा में कैद हो जाती है। दरअसल इस चिड़िया का नाम है हॉर्नबिल और यह चिड़िया अपना घोंसला मिट्टी से पेड़ के खोड़ले में बनाती है और खोड़ला के मुंह को मिट्टी से ढक देती है। उसके बाद फीमेल बर्ड घोंसले के अंदर जाकर रास्ते को पूरा तरह से बंद कर देती है और यह चिड़िया ऐसा इसलिए करती है ताकि दूसरे जानवर इनके बच्चे और अंडे को नुकसान ना पहुंचाए। और मेल बर्ड बच्चे और माँ को बाहर से खाना खिलाते रहता है जब तक कि बच्चे बड़े ना हो जाए। जैसे ही बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माँ छोटी सी होल को तोड़कर बच्चे के साथ आजाद हो जाती है।